Yes, as yesterday we had discussed about heterogeneous mixture, na? I told you the heterogeneous mixture, the iron and the sulfur, if we are taking, we will do these activities in the class 9th B. We will do these activities in the class after this completion of this topic. We will perform all these activities. Isme what we had discussed ki when we will take iron and sulfur, hum baat kya kar rahe the? कि आयरन एंड सल्फर इफ वी आर टेकिंग आयरन इज द ब्लैकिश इन कलर राइट व्हेन वी विल पुट इन आयरन एंड सल्फर इन वन पेट्री डिश और वन चाइना डिश एंड व्हेन वी विल ब्रिंग द मैग्नेट नियर टू इट आयरन विल अट्रैक्ट टुवर्ड्स इट दैट मींस इन अ हेटरोजीनियस मिक्सचर या मिक्सचर में वी वर डिस्कसिंग द डिफरेंस बिटवीन द होमोजीन मिक्सचर एंड अ कंपाउंड राइट So in the mixture, when we are mixing the things, the constituents retains its property. उनकी properties वही रहती हैं जिससे वो बने हैं, right? जैसे हमने कल discuss कर रहे थे कि iron and sulfur when I am taking, तो iron और sulfur को when I am mixing, randomly मैंने mix करा, तो after some time when I will bring the magnet near to that petri dish, iron will attract it towards the magnet. But when we will burn, when we will heat iron and sulfur, when we will put iron and sulfur in a china dish or petri dish, and after that we will heat it, after heating, when we will bring the magnet near to it, it will not attract towards the magnet. Iron will not attract towards the magnet. That means compound mein the constituents ki jo properties hain wo change ho jati hain, right? Today we will discuss solution. Today we will discuss the next topic, that is solution, a homogeneous mixture. Solution is what? It is a homogeneous mixture. But we will say a solution. Hum kisko solution bolte hain? Anyone? Where yesterday we discussed. What is solution? Yes, Panika, unmute yourself. Yes, ma'am, solute plus solvent is equal to solution. Solute plus solvent is called solution. Okay, that means a solution. Can you give me the daily life example where you had prepared this solution? Yes, ma'am. Solute like salt and solvent like water. Water. ठीक है अगर हम बात करें केमिस्ट्री लैब में या हमने वैसे केमिस्ट्री में देखा हो तो वी हैड सीन कि कॉपर सल्फेट व्हेन वी विल मिक्स इन द वाटर तो उसमें कोई भी बाउंड्री लाइन आपको नजर नहीं आती दैट इज द सॉल्यूशन राइट तो व्हाट इज सॉल्यूशन राइट डाउन द डेफिनेशन सॉल्यूशन इज अ होमोजीनियस मिक्सचर ऑफ अ सॉल्यूशन इज अ homogeneous mixture of two or more substances write down a solution is a homogeneous hanji bachcha Yes, तितिक्षा बेटा मैम जो अभी आपने कराया वो फिर से करा दो यही अभी स्टार्ट करा है बट इज अ सॉल्यूशन अ सॉल्यूशन इज अ होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस इट इज कॉल्ड ट्रियो सॉल्यूशन आल्सो इट इज समटाइम इट इज कॉल्ड अ ट्रियो सॉल्यूशन अ सॉल्यूशन इज समटाइम्स कॉल्ड अ ट्रियो सॉल्यूशन राइट That means when we are mixing the salt in water, right? We will get a solution. We will get a solution. So salt is what? This is solute. Water is what? Solvent. When this solute and solvent mix, they will form a solution. The salt water is formed. That is called a solution. Is it clear? Right? Right, बच्चे अब जो solutions हैं अगर हम इन solutions की बात करें कि
कि जब आपने चीनी पानी में मिक्स करी, व्हेन यू आर मिक्सिंग द शुगर इन वाटर और द सॉल्ट इन वाटर, है ना, हमने शुगर सोल्यूशन प्रिपेयर करा, तो शुगर इज द सोल्यूट एज वेल एज द एंड द वाटर इज द सॉल्वेंट. अब हमारे पास सोल्यूशन की टाइप्स होती है, मतलब बेसिकली हम टाइप्स इतनी डिटेल में स्टडी नहीं करते, बट स्टिल द सोल्यूशंस आर हैविंग इट्स टाइप्स. जैसे टाइप्स मींस कि कुछ जो है सॉलिड सोल्यूशंस हैं, कुछ लिक्विड सोल्यूशंस हैं एंड कुछ हमारे पास गैसियस सोल्यूशंस हैं. अब व्हेन वी विल से दिस इज द सॉलिड सोल्यूशन एंड व्हेन वी विल से द लिक्विड सोल्यूशन एंड व्हेन वी विल से गैसियस सोल्यूशन, हम किसको ये सॉलिड सोल्यूशन बोलते हैं. जब सोल्यूशंस when we will say the solid solution, that means solid act as a solvent. When we will say liquid solution, that means liquid act as a solvent. Getting my point? जैसे अगर मैं बात बोलू कि मैंने solid लिया, solid को mix करा, मतलब solid के अंदर कोई चीज mix करी, that is called a solid solution. अगर मैंने पानी के अंदर कुछ mix करा, then this is called the liquid solution. गैस के अंदर गैसियस सॉल्यूशन. अब कैन यू गिव मी द वन एग्जांपल ऑफ द सॉलिड सॉल्यूशन जहां आपने सॉलिड के अंदर मिक्स करी हो चीजें, कोई आपके दिमाग में? बहुत सिंपल सा बताती हूँ, दैट यू ऑलरेडी हैड रेड. मैं सिर्फ पहले सिंपल सा बता रही हूं, हमने कॉपर सल्फेट का फार्मूला करा था 8th में भी, वी हैड डिस्कस्ड. Who wants to tell? Arush, yes. Unmute yourself if you want to tell. Unmute yourself, Arush. Diya, unmute yourself. Ma'am, alloys. Alloy is a mixture that you already, I think, you're discussed, है ना? But what you had observed, आपने अपनी daily routine में where you had seen. Alloys आप करते हो, agree, alloys are the example of the solid solution. लेकिन अगर हम बात करें, copper sulfate solution करा था हमने 8th में भी. What is the formula of copper sulfate solution? CuSO4.5 molecules of water. I told you कि उसमें पानी भी mix होता है. That means water of crystallization in the hydrated salt. जो solid है, उसके अंदर क्या mix हो गया? पानी के molecules. That is called the solid solution. हमारे पास अगर हम इसको बात करें तो मेरे पास तीन सॉल्यूशंस आते हैं, इतनी डिटेल में नहीं है, बट यू शुड नो कि हमारे पास हैं कौन कौन से सॉलिड सॉल्यूशंस. लिक्विड सॉल्यूशन एंड गैसियस सॉल्यूशन. अब सॉलिड सॉल्यूशन में मैंने आपको एग्जांपल दे रही हूँ CuSO4.5 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, दैट मींस दिस इज हाइड्रेटेड. ठीक है, पानी के मॉलिक्यूल सॉलिड के अंदर प्रेजेंट है, दिस इज कॉल्ड सॉलिड सॉल्यूशन. अनदर एग्जांपल, यानी कि यहां आप लिख सकते हो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन इन द हाइड्रेटेड सॉल्ट. सेकेंड एग्जाम्पल, एलॉयज. What do you mean by alloys? Alloys kya hai? What is the alloy? Anyone who will tell alloy? Yes, Arush Arora, unmute yourself. Alloys are a mixture of different metals. Different metals. Okay. Yes, Jaydev, unmute yourself. Ma'am, alloys are homogeneous mixture of both metals and non-metals. Okay. Yes, Diya. A mixture or combination of two or more metals to obtain a desired quality. Mixture of the metals with the other metal, the mixture of metal with the other metal or metal with the other non-metal. That is called the alloy.
ठीक है, एलॉयज आर द मिक्सचर ऑफ द टू और द मोर मेटल्स और द मेटल्स विद द अदर नॉन मेटल. अब इसमें हमारे पास मिक्सचर ऑफ द मेटल्स हो गया, देन एलॉय में आई एम गिविंग यू वन एग्जाम्पल, ब्रास. ब्रास इज एन एलॉय. ब्रास इज एन एलॉय जिसके अंदर 30% जिंक होता है एंड 70% कॉपर होता है. इट इज ब्रास इज एन एलॉय विच इज मेड अप ऑफ 30% जिंक एंड द 70% कॉपर इज प्रेजेंट एंड दिस इज एन एलॉय. नाउ लिक्विड सोल्यूशन, वट डू यू मीन बाई द लिक्विड सोल्यूशन? लिक्विड सोल्यूशन मीन्स वेन द लिक्विड एक्ट एज अ सॉल्वेंट. When liquid act as a solvent, मतलब पानी के अंदर, लिक्विड के अंदर कोई चीज मिक्स करी है, then this is called liquid solution. Example, cold drinks, aerated drinks. जब हम cold drinks लेते हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या मिक्स है? Aerated drinks जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड इज गैस्ड होती है, वो डिसॉल्व होती है इन वॉटर, ठीक है, अंडर प्रेशर, ठीक है. मिक्सचर ऑफ द मिसिबल लिक्विड एल्कोहल विद द वॉटर, दैट इज ऑल्सो द लिक्विड सोल्यूशन. Getting my point? Getting sugar in the water, that is also the liquid solution, right? जो solute है वो solid भी हो सकता है, वो liquid भी हो सकता है, वो gas भी हो सकता है. देखो मैंने आपको तीनों examples दिए हैं. Liquid solution में मैंने आपको बोला solute हो गया carbon dioxide in water, that is the aerated drink, right? दूसरे में मैंने आपको बताया carbon dioxide के बाद मैंने बताया sugar in water. सॉलिड इन वॉटर, पहले हमने करा गैस इन वॉटर, सॉलिड इन वॉटर. अब लिक्विड इन लिक्विड, एल्कोहल प्लस वॉटर, दैट इज ऑल्सो द मिसिबल लिक्विड, दैट इज द लिक्विड सोल्यूशन. मीन्स सोल्यूट कैन बी डिफरेंट, सॉल्वेंट कैन बी डिफरेंट, बट वट हम जो सॉल्वेंट लेंगे दैट इज कॉल्ड अकॉर्डिंग टू दैट सॉल्वेंट सोल्यूशन नेम इज देयर. मतलब अगर मैंने सॉलिड को सॉल्वेंट लिया है तो वो सॉलिड सोल्यूशन है, लिक्विड को सोल्यूशन लिया है तो वो लिक्विड सोल्यूशन है, गैस को लिया है तो वो मेरे पास गैस सोल्यूशन. गैस सोल्यूशन का कोई एग्जांपल पता है किसी को? मैम एयर. ओके एयर, वेरी नाइस. एयर इज अ मिक्सचर ऑफ द नंबर ऑफ द गैसेस, उसके अंदर एयर ही दूसरी गैसेस जो है वो मिक्सचर है. एनी अदर की लिक्विड मिक्स हो गैस के अंदर? यस तितिक्षा, अनम्यूट करो बेटा, बोलो. मैम नाइट्रोजन, लिक्विड नाइट्रोजन. ओके मैम एलपीजी. अच्छा वो भी गैस के अंदर? मैम एलपीजी. ओके वो और कोई? एरिएटेड ड्रिंक्स. हाँ एरिएटेड ड्रिंक्स, एरिएटेड ड्रिंक्स. एरिएटेड ड्रिंक्स में वो गैस जो है वो लिक्विड के अंदर है तो वो लिक्विड सोल्यूशन है. हमें चाहिए गैस सॉल्यूशन जिसमें गैस एक्ट एज अ सॉल्वेंट. क्लाउड, वाटर वेपर्स, फोग. वाटर वेपर्स, क्लाउड्स, फोग, उनके अंदर गैसियस मिक्सेस हैं, ठीक है ना. क्लाउड्स एंड फोग, वाटर ड्रॉप्स जो लिक्विड हैं वो गैस के अंदर मिक्स हैं. दैट आर एग्जांपल ऑफ द लिक्विड इन द गैस. क्लियर बेटे? राइट डाउन द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ दिस. तीनों पॉइंट्स क्लियर हैं? नाउ राइट डाउन करैक्टरिस्टिक्स ऑफ सॉल्यूशन. करैक्टरिस्टिक्स ऑफ सॉल्यूशन. नाउ व्हाट आर द डिफरेंट करैक्टरिस्टिक्स ऑफ सॉल्यूशन? बच्चे टेक वन एग्जाम्पल इन योर माइंड. आप शुगर इन वॉटर को अपने माइंड में ले लो. पहले यहाँ हम एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल्स बताती हूँ, आफ्टर दैट आप लोग मुझे उसके करेक्टर्स बताओ. एग्जाम्पल अगर हम बात कर रहे हैं शुगर इन वॉटर, ठीक है, शुगर इन वॉटर के अंदर मैंने शुगर एज अ सल्यूट लिया और उसके उसको पानी के अंदर मिक्स कर दिया, ठीक है. एक एग्जाम्पल हो गया शुगर सोल्यूशन. दूसरा एग्जाम्पल, करैक्टरिस्टिक से पहले ना एग्जाम्पल लिखो, फिर मुझे करैक्टरिस्टिक्स आप बताओगे. एग्जाम्पल्स लिखो पहले आप, करैक्टरिस्टिक्स आप मुझे बाद में बताओ. एग्जाम्पल्स ऑफ सॉल्यूशन, पहला मैं बोल रही हूं
शुगर सॉल्यूशन, राइट। दूसरा मैं बोल रही हूं आयोडीन सॉल्यूशन, दूसरा मैं बोल रही हूं आयोडीन इन अल्कोहल। इसको ना स्टार लगा लो, इस पे क्वेश्चंस आते हैं बहुत बार, आयोडीन इन अल्कोहल। व्हाट इज दिस कॉल्ड? आयोडीन इन अल्कोहल इज कॉल्ड, आयोडीन और अल्कोहल के मिक्सचर में क्या करते हैं हम, आयोडीन जो है वो हमारे पास वॉयलेट कलर का एक सॉलिड होता है जिसको हम सोल्यूट लेते हैं, ऑफन नोन एज लाइक इट इज ऑल्सो कॉल्ड द टिंक्चर ऑफ आयोडीन, राइट। दिस सोल्यूशन इसको हम बोलते हैं टिंक्चर ऑफ आयोडीन। टिंक्चर ऑफ आयोडीन, राइट डाउन आयोडीन सोल्यूट, राइट बच्चे, एंड अल्कोहल इज सॉल्वेंट। इसके अंदर दो चीजें हो गई, आयोडीन हमारे पास है सोल्यूट, ये सोल्यूट होता है, और अल्कोहल हमारे पास है सॉल्वेंट। इसको हम बोलते हैं टिंक्चर ऑफ आयोडीन। इस टिंक्चर ऑफ आयोडीन जो है दैट इज यूज कहाँ होता है, इट इज यूज इन एंटीसेप्टिक। बहुत सारी चोट लग जाए, वाउंड्स हो जाए, वहां पे एंटीसेप्टिक के लिए यूज करते हैं हम। अब ये कौन सा सोल्यूशन है, सॉलिड सोल्यूशन, लिक्विड और गैस सोल्यूशन, कौन सा है? बोलो बोलो दिया बोलो। मैम लिक्विड सोल्यूशन। लिक्विड सोल्यूशन, वेरी राइट। थर्ड एग्जांपल लिखो एरिएटेड ड्रिंक्स, एरिएटेड ड्रिंक्स जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स है वाटर के साथ, एरिएटेड ड्रिंक्स, ठीक है, सोडा वाटर कह सकते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स कह सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल एयर, इसके अंदर बहुत सारी गैसेस मिक्स है, एयर, ठीक है। नेक्स्ट आप कर चुके हो वो वाला एलॉयज, दैट इज द ब्रास, ठीक है, ब्रास दैट इज एन एलॉय, वो आप कर चुके हो, ठीक है। उसी तरह से और कौन सा एलॉय आप लोगों ने कभी देखा है? ब्रास तो दैट इज गिवन इन योर बुक, एनी अदर एलॉय दैट यू नो? स्टील, स्टील, ओके, और जिंक एंड आयरन, जिंक एंड आयरन, अच्छा अच्छा। कभी जैसे बॉयज के जैसे अगर कोई हम उसको लगवाते हैं सोल्डरिंग करवाते हैं, सोल्डरिंग पता है क्या होती है, किसी टांके को जोड़ना हो तो हम उसमें सोल्डरिंग, है ना? यस दीक्षा अनम्यूट करो, वहां पे लेड और वहां पे लेड एंड हाँ ज्वाइन करने के लिए, that is lead and tin, 15% उसमें tin होता है, lead, that is you, आवाज नहीं करो। मैम ब्रोंज भी है, मैम ब्रोंज, हाँ ब्रोंज, right, now all of you will tell me the properties of solution, you will keep the example in your mind, बच्चे कुछ भी cram नहीं करना, keep the example in your mind and then you can explain the properties, ठीक है? Again, I am telling, keep the example in your mind. यहां मैं लिख रही हूं, I am writing here sugar solution. ठीक है, example I am writing sugar solution. अब पहला characteristic आप बताओगे मुझे. Yes, जयदेव, एक मिनट बेटे, यस जयदेव, फर्स्ट पॉइंट टेल मी। मैम ए सॉल्यूशन इज अ होमोजेनियस मिक्सचर, होमोजेनियस मिक्सचर, दैट मींस, व्हाट डू यू मीन बाय द होमोजेनियस मिक्सचर, दैट मींस मैम जिसमें हम मतलब कि सेपरेट नहीं कर सकते पार्टिकल्स, सेम मतलब वी आर नॉट एबल टू सी द डिफरेंट बाउंड्रीज और द कंपोजिशन यूनिफॉर्म थ्रू आउट, दैट मींस इट इज अ होमोजेनियस mixture, the composition is remain same, homogeneous
मिक्सचर. दिस इज द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक. चीनी को पानी में घोला तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक दैट इज द होमोजीनियस. यस अदर पॉइंट. यस दिया अनम्यूट. मैम पार्टिकल्स आर इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड. Particles are evenly distributed. We are not able to see sugar or the water separately. Particles are evenly distributed. Yes. Any other point? Yes, Panika. Yes, ma'am. Particles of solution are too small so that we are not able to see them with the naked eye. Very nice. Because sugar, when we will dissolve the sugar in the water, after mixing it, we are not able to see sugar and the water separately. So the particles are small in size. Particles are... Ma'am, no separation bonds. Wait a while. Okay? Particles are very small in size. Particles are very small in size. Kitna size likhenge? 1 nanometer or... 1 nanometer or 10^-9. These are very small. If particles are very small, right? Yes, Navya, unmute yourself. Ma'am, agar particles small honge, to wo Tyndall effect show nahi karenge. What is Tyndall effect? Tyndall effect. Ma'am, jisme se beam of light scatter hoti hai. Hum wo bhi likhte hain. उससे पहले हम लोग वो चीजें डिस्कस करेंगे बट वी यूज टू सी. यस लवलीना. यस लवलीना. यस जयदेव. जयदेव बोलो. अगर पार्टिकल स्मॉल इन साइज हैं दैट मींस कैन नॉट बी सीन. Cannot be seen by naked eyes. Cannot be seen by naked eyes. Right? After that, we can write particles are stable in nature. Means stable hai. When we will keep it as it is up for some time, there will be no separate boundaries. So, solution is stable. You can write stable. ठीक है. एनी अदर? यस दिया. और कोई पॉइंट? मैम दे डू नॉट सेपरेशन बाउंड्रीज आर नॉट विजिबल. सेपरेट बाउंड्रीज आर नॉट विजिबल. दैट इज दैट्स व्हाई आई हैड रिटन द क्वाइट स्टेबल इन नेचर. एनी अदर? मैम दीज आर द पार्टिकल. द पार्टिकल्स ऑफ सॉल्यूशन कैन बी इजीली पास थ्रू द फिल्टर पेपर. यस फिल्टर पेपर. बिकॉज जब हम उसको मिक्स करेंगे तो पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत बारीक होते हैं. दीज आर वेरी स्मॉल इन साइज. दे कैन पास थ्रू द फिल्टर पेपर. पार्टिकल्स कैन पास थ्रू अ फिल्टर पेपर. मैम दे कैन नॉट बी सेपरेटेड बाय फिजिकल मेथड्स. ओनली कैन बी ओनली सेपरेटेड बाय केमिकल मेथड्स. दे आर नॉट सेपरेटेड. हाँ वी कैन राइट. ठीक है. अब उसके बाद जो अभी नव्या ने बोला टिंडल इफेक्ट. टिंडल इफेक्ट मींस व्हेन यू आर टेकिंग द, अगर मानो मैंने यहाँ पे ये बीकर लिया या घर में आपने ग्लास लिया पानी के अंदर यू विल डिसॉल्व शुगर इन इट है ना. यहाँ पे यू आर टॉर्च लेके उस पर लाइट डाल रहे हो बट यू आर नॉट एबल टू सी द लाइट हियर. मींस द लाइट विल नॉट पास. यू आर नॉट एबल टू सी. यू आर नॉट एबल टू सी द पाथ ऑफ द लाइट. That is called the Tyndall effect. Tyndall effect, if I will describe in one word, that is the scattering of the light. That is scattering of light. Okay? Yes, Panika, what do you want to say? Okay. Write down the next point, jo bhi hum baat kar rahe hain. Particles do not scatter a beam of light. Aap ghar mein karke dekh sakte ho. Particles do not scatter a beam of light. ठीक है. क्योंकि पार्टिकल्स बीच में कोई स्पेस ही नहीं है.
मतलब इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, 1 नैनोमीटर, वेरी स्मॉल इन साइज. दैट मीन्स देखो स्कैटरिंग ऑफ लाइट कब पॉसिबल है. आप लोग लेजर लाइट के साथ खेलते हो राइट. अगर मैं उस लेजर लाइट के आगे सीव रख दूं, ठीक है, जो टी सीवर होती है, छननी रख दूं, है ना, तो व्हाट विल हैपन इफ आई एम पुटिंग इट हियर, तो ऊपर उतने होल्स में से परफोरेशन, जो पिट्स हैं उसके बीच में से परफोरेशन में से लाइट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट जाएगी. अब सोल्यूशन, प्यू सोल्यूशन के अंदर पार्टिकल्स आर वेरी वेरी स्मॉल इन साइज. That means उसके पार्टिकल्स अगर मैंने लाइट पास की तो कोई भी जगह नहीं है बीच में जो उसको रोके. स्कैटरिंग ऑफ लाइट का मतलब क्या है मैं थोड़ा सा यहाँ पे बताती हूँ, समझो. अगर मानो मैंने यहाँ पे लिया शुगर सॉल्यूशन, है ना, एक बिकर में मैंने मिक्स करा, पानी लिया, सॉल्ट डाला, सैंड डाला, राइट. अब नाउ व्हाट विल हैपन व्हेन यू विल पास द लाइट, वो लाइट इसके अंदर से चलेगी, दैट विल नॉट स्कैटर, वो फैलेगी नहीं. बट व्हेन वी विल पुट, जब मैंने यहां से लाइट को पास करा तो इसका पार्टिकल, लाइट इसके साथ टकराई, इधर हो गई, मींस द स्कैटरिंग ऑफ लाइट विल बी देयर ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ द पार्टिकल्स. गेटिंग माय पॉइंट? तो पार्टिकल्स इन केस ऑफ द सॉल्यूशन डू नॉट स्कैटर द बीम ऑफ लाइट. इज देयर एनी डाउट टू एनीवन? देन यू कैन आस्क एनीवन. ठीक है, वो हीटिंग से सेपरेट नहीं हो सकता? हाँ वो हो सकता है, उसके लिए डिफरेंट है कि मतलब उसमें क्या होता है कि व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द सैचुरेटेड एंड नॉन सैचुरेटेड सॉल्यूशन. That is the different topic. A little bit topic is there in your books also, in NCERT books also, one topic is given, that is saturated and unsaturated. In junior classes, you already read about the saturated solution, saturation point. हम saturated solution किसको बोलते हैं? जिसमें maximum amount of solute can be dissolved. After that, sugar will not dissolve. That is the saturated. और जो आप कह रहे हो हीटिंग, अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन जनरली, मतलब अगर हम देखें, इट बिकम्स अनसैचुरेटेड अपॉन हीटिंग. जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है वो अनसैचुरेटेड बनता है अपॉन हीटिंग. ठीक है अश्मित, पूछो बेटे. मैम ये मैम लास्ट जो भी पॉइंट्स हैं, हम तीन या दो मैम उसमें कैरेक्टरिस्टिक्स बताना है बार दोबारा. मैम मैंने छूट गया बेटे, पार्टिकल्स हो, मेरे को अब याद भी नहीं ऐसे कौन से थे. आप खुद देखो, हम एक बार पार्टिकल्स कैन पास थ्रू, वेट, हम दोबारा रिवाइज करते हैं. पानी लिया, शुगर सॉल्यूशन लिया, मैंने शुगर सॉल्यूशन लिया, उसके अंदर मेरे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या बन रहे हैं बच्चे, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ 9th B and 9th D दोनों को. नो नीड टू क्रैम द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सॉल्यूशन, नो नीड टू क्रैम द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द कोलाइडर्स एज वेल एज द सस्पेंशन. तीन चीजें हम इसमें करेंगे, सॉल्यूशन, कोलाइडर्स एंड सस्पेंशन. मैं एक एक हल्का सा ब्रीफिंग दे देती हूँ, उसके बाद आप धीरे धीरे जब मैम करवाएंगे तो वी विल रिवाइज इट अगेन. सॉल्यूशन एग्जाम्पल शुगर इन वॉटर, राइट. सस्पेंशन, कीप द एग्जाम्पल इन योर माइंड इफ यू वॉन्ट टू राइट द कैरेक्टरिस्टिक्स. फर्स्ट सॉल्यूशन शुगर इन वॉटर, सस्पेंशन सैंड इन वॉटर, जहां पे पार्टिकल सस्पेंड कर रहे हैं, सैंड इन वॉटर. कोलाइडर ब्लड, कोलाइडर में यू कैन टेक एन एग्जाम्पल ब्लड. कीप दीज एग्जाम्पल इन योर माइंड एंड देन यू आर एबल टू राइट डाउन द कैरेक्टरिस्टिक्स, राइट. आप देखो अगर मैं एक ब्लड की बात कर रही हूँ तो ब्लड में क्या है, ब्लड इज हैविंग आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स, है ना. पर आपके चोट लगती है तो आर यू एबल टू सी द डब्ल्यूबीसी आरबीसी, दैट मींस इट इज हेट्रोजीनियस बट अपीयर्स टू बी अ होमोजीनियस. सॉल्यूशन शुगर इन वॉटर, इट इज होमोजीनियस. सस्पेंशन सैंड इन वॉटर, इट इज हेट्रोजीनियस. गेटिंग माई पॉइंट? When you will keep the example in your mind, then you are able to write down the characteristics. Sand, sugar in water, particles are
पहले तो हो गया इट इज अ होमोजीनियस मिक्सचर. पार्टिकल्स डिसॉल्व कंप्लीटली, देयर इज नो बाउंड्री बिटवीन द टू कंपोनेंट्स. ठीक है, पार्टिकल्स आर वेरी स्मॉल इन साइज दैट वी कैन नॉट सी विद आवर नेकेड आईज, राइट. पार्टिकल्स कैन नॉट पास थ्रू, सॉरी, कैन पास थ्रू अ फिल्टर पेपर, वी कैन नॉट गेट इट, राइट. देन पार्टिकल्स आर क्वाइट स्टेबल इन नेचर, मीन सोल्यूशन इज क्वाइट स्टेबल, बिकॉज वेन वी विल कीप इट वी आर नॉट एबल टू सेपरेट द शुगर एज वेल एज द वॉटर. ठीक है, साइज बता दो. दीज आर द करेक्टरिस्टिक्स यू कैन इजिली राइट. तीनों चीजों के करेक्टरिस्टिक्स इंपॉर्टेंट है, बट राइट डाउन विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल. ठीक है, धैर्य, अटेंडेंस. मैम मैंने सेंड कर दी.